मिस्टर रंगबाज जी, आपका फ़ोन बज रहा है। कोई आपसे अर्जेंट बात करना चाहता है रंगबाज जी। अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर रंगबाज साहब, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपके किसी दोस्त ने आपको दिल से याद किया है रंगबाज जी। कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए। मिस्टर रंगबाज साहब, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपका फ़ोन बज रहा है।